Hello kids. Hello, how are you all? Hope all well. Okay, very good. Now, in this video, we are going to move further with the syllabus of T3 and the first chapter, another in this syllabus of English 1 is chapter number 3. As you can see, it's written here chapter number 3. And the name of the chapter is Owls in the Family. The name of this chapter is Owls in the Family. And the writer of this story is Ruskin Bond. Who is the writer? Ruskin Bond. He is a very famous story writer. And he has written many stories, mainly children's stories. Bachchon ki kahaniyan. लिखी है इन्होंने एंड इन दिस चैप्टर हियर ही इज टॉकिंग अबाउट नेचर ही इज अ नेचर लवर आल्सो ही लव्स चिल्ड्रन एज वेल एज नेचर आल्सो नेचर मींस हमारे आसपास जो चीजें होती हैं ट्री प्लांट्स फ्लावर्स रिवर्स ऑल दीस नेचुरल थिंग्स ओके सो हियर इन दिस चैप्टर रस्किन बॉन्ड इज टॉकिंग अबाउट आउलेट्स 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 कौन होते हैं The babies of owls. Here in this story, the writer is talking about the owlets, owls in the family. Owlets के बारे में बात कर रहे हैं. क्या बात कर रहे हैं? What is he talking about? We'll do it in the reading and then the explanation of the story. Ruskin Bond, born 1934, is a famous Indian author. Of British descent. Bond's writings brings out his love of nature. In this charming story, Bond tells the amusing tale of two little owlets who came to stay in his home. Here, the beginning of the chapter is given about Ruskin Bond. He was born in 1934 and he is a famous Indian author of British descent. He belongs to British. Okay? Descent means the birthplace. His birthplace was out of India. He belongs to the British descent. But he has written and he is still alive. And he writes the story for Indians. ठीक है? India के बारे में वो कहानियाँ लिखते हैं. Bond's writing books brings out his love of nature. इनकी writing की जो books हैं, जो इन्होंने कहानियाँ लिखी हैं, जो stories लिखी हैं. In that mostly they are about love of nature. Natural चीज़ों से इनका प्यार जो है वो reflect होता है इनकी stories में. In this charming story, Bond tells the amusing tale of two little owlets who came to stay in his home. इस कहानी में the story which we will read and listen. इसमें उन्होंने दो आउलेट्स के बारे में बात करी है इट्स वेरी अम्यूजिंग स्टोरी अम्यूजिंग मीन्स फन एंजॉय द थिंग विच इज डन फॉर एंजॉयमेंट फन लविंग सो उसमें इस कहानी में इन्होंने दो आउलेट्स के बारे में बात करी है जो इनके घर में रहने के लिए आते हैं आउलेट्स कौन होते हैं हुआ आउलेट्स द बेबीज ऑफ आउल उल्लू ठीक है द बेबीज ऑफ आउल आर नोन एज आउलेट्स सो हेयर इन द स्टोरी ही हैज टॉक्ड अबाउट Owlets. One winter morning, my grandfather and I found a baby spotted owlet on the ground by the veranda steps of our home in Dehradun. When grandfather picked it up, it hissed and clacked its bill. But after a meal of raw meat and water, settled down for the day under my bed. One winter morning, sardiyon ki baat hai. Grandfather and I here is the writer. Ruskin Bond अपने आप को एक बच्चा बनाकर एक बच्चे को assume कर रहे हैं अपने आप को एक बच्चा assume कर रहे हैं that he is a boy and his grandfather और उसके दादाजी हैं तो दोनों मिलकर they are doing. उन्होंने क्या देखा? Found a baby spotted owlet on the ground. Spotted means dotted, spots वाला. Dot होते हैं patches. ठीक है? उन्होंने देखा कि ground में एक वेरांडा स्टेप्स ऑफ आर होम इन देहरादून दिस स्टोरी इज फ्रॉम देहरादून ठीक है वेरांडा था सीढ़ियाँ थी स्टेप्स मीन सीढ़ियाँ और वहाँ पे एक छोटा सा बेबी का आउल का एक बच्चा था आउलेट ऑन द ग्राउंड
When grandfather picked it up, it hissed and clagged its bill. But after a meal of raw meat and water, settled down for the day under my bed. फिर हम पास में गए तो जब दादाजी ने उसको उठाया तो वो hissed and clagged. These are the sounds made by the owl. His means the sound of hissed. This is snake का sound होता है. And clagged. It's also the sound of owls. These both are the sounds made by the owls. But after a meal of raw meat and water, फिर लेकिन हमने उसको कुछ खाने को दिया. क्या दिया? Raw meat, कच्चा मीट, कच्चा मांस और कुछ पानी दिया. Settle down for the day under my bed. और खाना खाने के बाद वो मेरे बेड के नीचे थोड़ी देर के लिए सो गया. Spotted owlets are small birds and they have none of the frightening appearance of large owls. Spotted owlets जो होते हैं जिनके ऊपर डॉट्स होता है, owlets are small birds, छोटी चिड़िया होती हैं. And they have none of the frightening appearance of large owls. बहुत छोटे होते हैं तो उनका जो appearance होता है वो बड़े बड़े जो owls होते हैं, they are very frightening. Frightening means scared, डरावने होते हैं. Owl को देखा कभी आप? Big big eyes and all that. तो लेकिन ये जो छोटे owlets होते हैं ये उनकी तरह बिल्कुल दिखाई नहीं देते हैं. I had once found a pair of them in our old mango tree and by tapping on the tree trunk has persuaded one to show a curious face at the entrance to its hole. एक बार मैंने हमारे यहाँ पे एक मैंगो ट्री है वहाँ पे मैंने एक पेयर को देखा था, आउलेट्स को. पेयर मीन्स टू. टू आउलेट्स वर देयर सिटिंग ऑन द मैंगो ट्री, ओल्ड मैंगो ट्री. एंड बाय टैपिंग ऑन द ट्री ट्रंक हैड परसुएडेड वन टू शो अ क्यूरियस फेस एट द एंट्रेंस ऑफ इट्स होल. और उन्होंने वहाँ पे अपना एक घर बना रखा था, पेड़ के अंदर होल था उसके अंदर वो रहते थे. और जब मैंने एक बार उनको टैप किया, नॉक किया उनके घर पे, वो जो होल था, तो वहाँ से उन्होंने ऐसे झांक कर देखा. द आउलेट इज नॉर्मली अफ्रेड ऑफ मैन नॉर इज इट स्ट्रिक्टली द आउलेट इज नॉट नॉर्मली अफ्रेड ऑफ मैन नॉर इज इट स्ट्रिक्टली अ नाइट बर्ड. जो आउलेट्स होते हैं नॉर्मली छोटे बच्चे जो होते हैं उल्लू के, दे आर नॉट अफ्रेड ऑफ मैन, डरते नहीं हैं वो हम ह्यूमन बींग से. नॉर इज इट स्ट्रिक्टली अ नाइट बर्ड. और ये नाइट बर्ड, आउल्स को क्या कहा जाता है? नाइट बर्ड्स, है ना, क्योंकि ये रात में जागते हैं, रात में दिखाई देता है इनको, है ना. लेकिन जो आउलेट्स होते हैं दे आर नॉट नोन एज नाइट बर्ड्स, जो बच्चे होते हैं. बट इट प्रेफर्स टू स्टे एट होम ड्यूरिंग द डे एज इट इज समटाइम्स अटैक्ड बाय अदर बर्ड्स हु कंसिडर ऑल आउल्स एज देयर एनिमीज. ज़्यादातर ये क्या रहना पसंद करते हैं, कहाँ रहना पसंद करते हैं? दे प्रेफर्स टू स्टे एट होम ड्यूरिंग द डे. दिन के टाइम ये अपने घर में रहना पसंद करते हैं. बिकॉज क्यों? एज इट इज समटाइम्स अटैक्ड, क्योंकि ये छोटे बच्चे अगर बाहर निकल जाएँ तो बड़े आउल्स या बड़ी बर्ड्स इनको अटैक कर सकते हैं, इनको पकड़ सकते हैं, है ना. हु कंसिडर ऑल आउल्स एज हिज देयर एनिमीज, क्योंकि ज़्यादातर जो बर्ड्स हैं वो आउल्स को अपने क्या बनाती हैं, क्या समझती हैं? एनिमीज समझते हैं, दुश्मन समझते हैं. इसलिए ये दिन के टाइम घर से बाहर निकलना पसंद नहीं करते हैं. दैट इज़ वाई दे रिमेन इनसाइड देयर हाउस ड्यूरिंग द डे, बिकॉज दे आर स्केयर्ड. आउलेट्स आर स्केयर्ड कि बड़ी बर्ड्स या बड़े आउल्स इनको अटैक ना कर दें.